सो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। मैं आपका साथी रोहित आर्या फिर से लौटा हूँ एक नए वीडियो के साथ और न्यू अनबॉक्सिंग के साथ। तो यार गाइस, आज मैं कुछ नया अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, तो आइए आपको दिखाता हूँ। सो ये गाइस देखिए, ये हमने शॉपी से मंगाया है और बहुत ही अच्छे मतलब दामों में मैनुअल टूल्स जो दिया है, जो ऑलराउंडर का काम करता है। तो इसका जो है एमआरपी आप देख सकते हो, सीओडी मैंने मंगाया था 124 का। और चलिए इनकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। तो पहले इसको हम खोल लेते हैं। पैकिंग इसकी बहुत मतलब अच्छी खासी पैकिंग जो है हुई है और बहुत सेफ्टी के साथ इन्होंने भेजा है। तो ये सबको साइड में रखते हैं और यहाँ देखते हैं, यहाँ फिर से एक जो है डब्बे में है। तो फिर से इनको ऑन कर लेते हैं। और ये देखिए, बहुत ही मतलब ऊपर से तो दिखने में बहुत ही अच्छी लग रही है, लेकिन इसको ओपन करके देखते हैं क्या क्वालिटी है इसका। देखिए इसमें जो है मतलब जितने भी टूल्स होते हैं वो सब है, इसीलिए इस डिब्बे के ऊपर लिखा हुआ है टूल सेट इज अ ट्रू ऑलराउंडर इसीलिए लिखा हुआ है क्योंकि इसमें सभी टूल्स जो है उपलब्ध हैं और बहुत ही मतलब आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए क्योंकि एक ही बॉक्स में आपको सारे टूल्स दिए गए हैं। तो इसको ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले ये जो है इनका मतलब मेन पॉइंट है जो इसमें आप लगा सकते हैं। जैसे कि मान लेते हैं ये एक मैंने पिन लिया, इसको आराम से लगाया और ये मैग्नेटिक है, मतलब आराम से यहाँ पे आप रखोगे वो अंदर मैग्नेट है, खुद इसको खींच लेता है अंदर की ओर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आराम से आप इसको कहीं कुछ भी खोल सकते हो। फ़ोन ये एक्चुअली कम से कम जो है ये बनाया गया फ़ोन खोलने के लिए। आप ऐसे किसी चीज़ के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं। और इसमें जो है बहुत सारी मतलब टूल्स वगैरह दी गई है, आप देख सकते हैं बहुत सारे टूल्स हैं, छोटे पिन से लेके बड़े पिन तक। जैसे कि आप यहाँ देख लीजिए सभी पिन जो है इसमें दी गई है। तो और यहाँ आपको दिखाते हैं, मान लीजिए कि कोई भी पिन मतलब नट जो है आप खोल लिए हैं लेकिन वो अंदर ही रह गई है, नहीं निकल पा रही है, तो आप इसके मदद से जो है मतलब उसको आप बाहर ला सकते हैं इस टाइप से। एज एग्जांपल मैंने बताया है। तो गाइज, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आज के लिए इतना।